अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं तुहाडा मोहम्मद इमरान ते तुसां सारा यूट्यूब चैनल दे इमरान व्लॉग 10 उम्मीद करना सब दोस्त सब आप ठीक हो सन, खैर खैरियत नाल हो सन। दोस्तों अज दा सारा व्लॉग है कि अज असां दरिया चनाब सिफर वन बिंडे साग उत्ते हैं जेह्ड़े जो सारे कज़न भी नाल मच्छी खावा दे दिल दे वाला दरिया उत्ते आए हैं। मच्छी बढ़वाने पैसे वो मच्छी भी दिखे ना जी मच्छी तो बढ़वाई है। सारी वीडियो ना जुड़े रहो। सारी वीडियो देखने के लिए पहले सारे चैनल को सब्सक्राइब करे सो, लाइक करे सो, कमेंट करो। मच्छी दिखे ना मच्छी तल दी जिमें आसो जेरे वेले मच्छी तो बहुत ही जायकेदार मिलसी और ज़बरदस्त मच्छी बढ़ा के पानी बहुत ज़्यादा है दरिया चनाब के सतलुज के ये सारे बिरा चुके रिहायशी खास तौर पर पता हो जाता है पूछते हैं कि पानी कितनी पानी आमद है या इन टाइम कितना पानी था सारे पहुँचा हुआ है। ज़्यादा दरियाई इलाके जितनी लोग रहते हैं उन्हें कोई ज़्यादा कोई खतरा तक है नहीं। क्या हाल है भैया? ठीक शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। क्या सूरत हाल है, क्या इतना पानी की आमद है, क्या पानी था घर आया होता है या चोखा पिछू आने वाला है बाकी जान इतना ये पानी जरा आया वते तकरीबन 80 तो 85 हज़ार क्यूसेक दसने पिन भी आया वते पिछू की भी खबर है भी पानी जरा कल थोड़ी पिया मजीद रलने रावी आला ते सारे जरा ना सतलुज आला भी वो पिछू बार दे सकते हाली अल्लाह दी रहमत है कोई खतरा का खास कोई नहीं। अच्छा ये दसो जेरे दरिया दे मतलब विच रहांदे पिन दरिया दे मतलब दरमियान जेरे सारे दोस्त अहबाब रहांदे पिन उन्हें कोई चोखा खतरा है ना? हाली कोई खतरा का खास कह नहीं, पानी इतनी ज़्यादा का कह नहीं। अगर जरा मजीद दसेंदे कने वो आ गया तो वाल तो खतरा थी सकते पानी के नाल कोई खतरा हाली कह नहीं। पिन दोस्त के पानी बहुत पिछू जितना जरा है अगर वो आ गया तो पानी जरा ना पी जरी आवाम दरिया के आस पास रही पई है उन्हें को खतरा थी सकते, बाकी ज़्यादा फिलहाल कोई खतरा नहीं। सारी जी वीडियो को लाजमी शेयर करे सो। ये हूँ असा जी मच्छी बनने पैसे मच्छी सारी तलती पी देख सकते हो। मच्छी जो काम नहीं होते फटे से लाजमी चक्कर ले चाहिए खाली तुझा सब जैका टेस्ट तुझा जैका की ये हम सारे अगले मच्छी तैयार थी गई, मच्छी आ गई है। जै दोस्त को खानी हो मच्छी आ खा सकते हैं। ये मच्छी है सारे जै दोस्त की मच्छी खानी हो सारे गला खा सकते हैं। बाकी उम्मीद करने सब दोस्त ठीक हो अपने नाले ध्यान करे सो। पाकिस्तान जिंदाबाद।